गैप अपन लोग रेस्ट लिए हैं एंड नाउ दे आर रेडी टू गो। क्या बोलते नाजी? तेरा हाथ बहुत पंप हो गया, एक बार दिखा तो भाई साहब। ये बढ़िया, चल। हाँ तो इतना टाइम अपन लोग करने के बाद अभी आए नक्काटी हाउस में, है ना। सो इससे पहले बार आप लोग देखे थे अपन लोग नक्काटी हाउस कब पहुंचे थे, दिन के टाइम में, है ना। तो इस बार अपन लोग पहुंचे हैं इवनिंग को। कभी लोगों को करना क्या है, नाइट स्टे, है ना। सो ये देखो, ये तो हमेशा साथ में रहता है ना। ये हमेशा साथ में रहता है। ये कुत्ता बहुत हेल्प करता है। अब जब भी ऊपर से उतरते हो सो ही इज वेरी हेल्पफुल, ठीक है। तो आप इसको बिस्किट दे दो एक या कुछ भी दे दो, ये हमेशा साथ ही रहेगा, समझ रहे हो। तो यहाँ देखो अपने यारों का हालत देखो, यहाँ पुलिस नॉट इवन टायर्ड। ये तो लटक गया है, तो अच्छा ही लग रहा है, ठीक लग रहा है। अभी कुछ देर बाद अपन लोग पहुँच जाएंगे ऊपर में, यहाँ से ज़्यादा देर नहीं है। तो अभी आप लोग खाना मैनेज करते हैं रात के लिए, तो ठीक है। और देख रहे हो अंधेरा, देख रहे हो इस अंधेरे, और ये देखिए रात का सीन है। जो सोच रहे थे बिल्कुल वैसा ही है। नाजिबुल, उसके बाद मुता, और वहाँ पीछे आ रहा है एक और जल्दी भाई। और यहाँ ये पहुँच गया, दिख ही नहीं रहा है। अभी बहुत बाकी है, तो चलते बनते हैं, आगे मिलते हैं, चलो। हम लोग चलते चलते अभी खुला मैदान में पहुंच गए हैं, खुला मैदान। और यहाँ मेरे यार आ रहे हैं, और ये हम लोग अंधेरी रातों में नक्काटी चल रहे हैं। तो फाइनली जहाँ से ऊपर चढ़ते हैं, जहाँ एक्चुअली टॉप है, वहाँ पहुँच चुके हैं। तो आ रहे हैं बडी अपना, वो तो छोटा छोटा लाइट दिख रहा है, वो अपना और दो बडी है। वो लोग पहुँचने के बाद अपन लोग यहाँ से ऊपर चढ़ेंगे। मेरा जूता का हालत तो ख्याल कम है पूरा। अगर आप आते हो तो यू कैन यूज दिस शू, दिस इज रियली वेरी ऑसम शू फ्रॉम आदिदास नेबुला। यू कैन जस्ट गो ऑन विद दिस शू यार, काफ़ी मज़ा आ रहा है। और यहाँ अभी ऊपर चढ़ेंगे अपन लोग। आपको मैं दिन होता तो अच्छे से दिखा पाता, बट जो भी हो ऊपर चढ़ते हैं फिर दिखाते हैं आपको। नहीं नाजी, तू पहले स्ट्रेट उठ ऊपर। चल नीरू, तू लाइट ऊपर पकड़ एकदम, इसे गाड़ देखना। चल अच्छे से उठ, जा तू जा, मेरे को दे सामान, दे कुछ है दे, जा। तू मोबाइल लेके कैसे आएगा? तू जाना, मैं चला जाऊंगा किसी भी तरह से। इसका भी गांठ देखो। चल हम बन रहे हैं यहाँ खतरों के खिलाड़ी। और हम ऊपर पहुंच गए। और यहाँ ये लोग कोशिश कर रहे हैं अपना। और ये पहुंच गया टॉप में, देखो। ओ भाई रे, भाई एक बार हाई करते, पहुंच गया ऊपर। और नाजी, हाउ आर यू फीलिंग? एक बार मेरे को भी दिखा दे। अगर तो हम लोग ऊपर पहुंच गए हैं। अभी एक्चुअली रात का सीन है, इसलिए हम लोग आपको दिखा नहीं पा रहे हैं कि कैसा दिख रहा है। और हम लोग जो अपने आंखों से यहाँ देख रहे हैं ना, वो हम लोगों को मालूम चल रहा है कि नहीं यहाँ क्या दिख रहा है। एक्चुअली इतना छोटा छोटा लाइट्स दिख रहा है यहाँ, घरों में लोग सो रहे हैं, इतना मजा आ रहा है। बट ठीक है, धीरे
फ्लैश नहीं चाहिए। और इसके साथ हम लोग मेहनत करते करते आग जला लिए हैं। Place we are living. You can check this out. Hello भाई, कैसा लग रहा है? देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो नजारा, नजारा तो chill man, chill. हमारा डेरा यहाँ पे था, हमारा रात का डेरा। और आप अभी देख ही सकते हैं क्या वेदर हो रहा है यार। डैम, ये पहाड़ों के बीच मेरा दिल कहीं दूर पहाड़ों में खो गया। मेरा दिल पहाड़ों में खो गया। कोई तो जाओ उसको बुलाओ, न माने तो उसको डांट भी लगाओ। ओके मैं आ जाओ। तो अभी अपने लोगों का डाउन हिल होने वाला है ना? चलो फिर यार। हाँ ये लो भाई, डाउन हिल। मिलते हैं आगे। हाँ निकल निकल। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। है दोस्तों नहीं किया था भाई। चलो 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 हो भाई, चलो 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 डाउन हिल करते हैं।
गोइंग डाउन हिल। अपन लोग फिर से पहुंच गए ऑन दैट पॉइंट, नाक्काटी वाला पॉइंट, नाक्काटी क्या बोलते इसको, नाक्काटी हाउस। तो नाक्काटी हाउस वाला पॉइंट, तो यहाँ से फिर अपन लोग नीचे उतरेंगे और फिर चलेंगे। तो आप लोगों ने देखा हाउ यू हैव स्टेड, हाउ कंफर्टेबली यू हैव स्टेड। तो दिस वाज रियली फन, जो भी हो जैसा भी हो, दिस वाज फन। द कोल्ड वाज रियली वेरी थ्रिलिंग, और जो भी हो आए थे एक इंटेंशन के साथ, वी सक्सेसफुली डिड दैट। तो वही अच्छा लगा अपने को। ठीक है, जैसा भी है, जैसा भी हो, इट वाज फन। तो इसी के साथ वीडियो और थोड़ा सा है, देखते बनिए, और खत्म होने ही वाला है वीडियो। और ये इनक्रेडिबल बॉय दी फैजल वाज सिंगिंग द सॉन्ग। গ'লো দেই, মানে আমি এতিয়া আহি পাই গ'লো আৰু তল মানত। চ' এইটো চাব পাৰে যে আমি তলত আহি পাই গ'লো আৰু, এণ্ড উই আৰ ডেম নট ইভেন টায়াৰ্ড। এইটো লগৰকেইটা আহি গ'ল। চ' এতিয়া শেষ হৈ গ'ল আৰু নাক্কাটি, দ্য ডেম নাক্কাটি মেমৰিজ। চ' দ্য वर्जन 2 ऑफ नाक्काटी इज ऑल ओवर, लास्ट करते हैं। और बस आई होप यू गाइस हैव एंजॉयड द वीडियो। थैंक यू।